अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए अल्ट्रासोनिक होम एयर फ्रेश की एक डिवाइस लेकर आया हूँ जो मेरे किसी दोस्त ने ले आई थी और ख़राब हो गई थी। तो उसने कहा था कि इसको देखें और रिपेयर करके दें। तो मैंने जब इसको खोला और इसको खोलने के बाद चेक किया, रिपेयर किया, वो आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से रिपेयर होता है। तो सबसे पहले ये कहना चाहता हूँ कि हमारी वीडियो को आखिर तक देखें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। उससे ये होगा कि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहेगी और आप उससे कुछ ना कुछ फ़ायदा हासिल करते रहेंगे। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, ये ऊपर इसका जग होता है जिसमें पानी डलता है। एक जगनुमा टैंकी बनी होती है जिसमें पानी डलती है और जब ये बिल्कुल ठीक होता है तो इसमें पानी, हल्का फुल्का पानी की वजह से बुखारात पैदा होते हैं और पानी कम होता जाता है। हर दिन या डेली इसमें पानी डलता रहता है। तो वो पानी अगर हरारत बनता है और उस हिसाब से जो कमरे में जो मिट्टी होती है, जो इस हिसाब से जो बारीक मिट्टी होती है, वो इसके से ख़त्म हो जाती है और बैठ जाती है नीचे। तो इसीलिए ये कमरों में लगाए जाते हैं, बड़े बड़े ऑफिस में लगे होते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, इसमें नट लगे हुए थे। मैंने नट तो पहले से खोले हुए हैं, मैं आपको अभी दिखाऊंगा कि किस तरीके से रिपेयर होता है। तो ये कह रहा था कि जो मिट्टी, कमरे में जो मिट्टी उड़ती है, मिट्टी कहने का मकसद बिल्कुल बारीक मिट्टी होती है जो हमें नज़र नहीं आती, लेकिन वो टेबल पर आ जाती है या कुर्सियों पर या घर में कोई भी ऐसी अलमारी वगैरह पर बारीक मिट्टी, डस्ट जिसको कहते हैं, वो आ जाती है। तो ये अगर उसमें नमी पैदा करता है कमरे में और ख़ुशबू पैदा करता है और इससे बहुत अच्छी एक खुशबू निकलती है नमी की वजह से, ये मिट्टी बैठ जाती है नीचे। तो इसमें आपने देखा कि एक रिस्टन जली हुई थी छोटी सी, और उसके अलावा मैं एक आईआर ट्रांसफ़र चेक करूँगा क्योंकि इसका मेन मसला आईआर ट्रांसफ़र में होता है। और अगर ये ख़राब हो जाए तो बहुत सी जगहों पर नहीं मिलता। मैं ऐसी वीडियो निकालता हूँ, ऐसी वीडियो बनाता हूँ कि कहीं पर अगर ये ट्रांसफ़र नहीं मिले तो अगर आप कोई चीज़ बनाना चाहें तो किस तरीके से उसको रिपेयर कर सकते हैं। तो इस हिसाब से मैं पहले इसके अपने ट्रांसफ़र जो आईआर ट्रांसफ़र होता है उसको चेक करूँगा और अगर ख़राब है तो चेंज करूँगा। अगर मुझे ये ट्रांसफ़र नहीं मिल रहा, एक मिसाल के तौर पर बहुत सी जगहों पर ट्रांसफ़र नहीं मिलता, तो उसकी जगह पर आप क्या लगा सकते हैं, मैं आपको बताऊँगा। तो ये ट्रांसफ़र ख़राब है, मैं इसको निकालूँगा और ये नंबर तो शायद मिल जाए, लेकिन मेरे पास तो अवेलेबल नहीं है। इसीलिए मैं इसकी जगह पर एक सर्किट नुमा एक छोटी सी सप्लाई आती है, तो वो इसमें लगाकर इसकी सप्लाई को ऑन करूँगा क्योंकि ये भी एक मेन सप्लाई है। जैसा कि आप ये देख रहे हैं, छोटी सी एक सप्लाई आती है जो हम लोग ज़्यादातर टीवी में, टेलीविज़न में इस्तेमाल करते हैं। उसकी सप्लाई का अगर ट्रांजिस्टर ख़राब हो जाता है तो उसकी जगह पर ये सप्लाई लगाते हैं। इस सप्लाई में टोटल 3 तारें होती हैं, एक सब्ज़ रंग की, एक काली और एक लाल। और सब्ज़ रंग की जो होती है वो हम इस्तेमाल नहीं करते, वो बिल्कुल हमारे काम की नहीं होती। एक लाल और एक काली होती है। ये तो मैंने अभी दूसरी तारें इसमें लगाई हैं क्योंकि इसकी अपनी तारें छोटी थी, तो इसीलिए मैंने लाल और नीले कलर की तार लगाई है। वैसे लाल और काली तार होती है। अच्छा, तो लाल तार आपको कहाँ पर लगानी है, मैं आपको बताऊंगा। लाल तार आपको जो ट्रांजिस्टर लगा हुआ था उसके जो बीच वाली लेग होती है, आपको वहाँ पर लगानी है। मैं एक मरतबा फिर कह रहा हूँ कि लाल तार आपको इसके बीच वाली लेग में लगानी है। तो दोस्तों, आप इसकी अगर कनेक्शन सही तरीके से करेंगे तो ये सप्लाई आपकी ऑन हो जाएगी और आपकी बिल्कुल सेट हो जाएगी और आप सही तरीके से ये काम करेगी। इसको लगाना बेहद ही आसान है। आप एक मरतबा इसको लगाएंगे, चेक करेंगे, देखेंगे तो आपके लिए बहुत आसान होगा। जो मेरे नए आने वाले दोस्त हैं चैनल पर, जो नए आए हैं, उनसे ये कहना चाहता हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमन करें, बेल आइकन को प्रेस करें और लाइक कर दिया करें मेरी वीडियो को। अगर लाइक करते रहने से मेरी हौसला अफजाई होती है और मैं नई नई वीडियो बनाने की कोशिश करता रहता हूँ।
ये बीच वाली लेग आप देख रहे हैं, ये बीच वाली लेग जो जो इस पर मैंने ट्रांजिस्टर रखा, जैसा कि ये ट्रांजिस्टर मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये ट्रांजिस्टर की बीच वाली लेग में आपको लाल कलर की तार लगानी है। जो सप्लाई मैंने आपको दिखाई थी, इस लाल कलर की तार लगानी है आपको। ये सप्लाई बहुत सी चीज़ों में इस्तेमाल होती है, जैसा कि मैंने पहले भी इसके ऊपर बहुत सी वीडियो बनाई हुई हैं। 12 वोल्ट के डीसी एसी जो फ़ैन होते हैं, उसकी सप्लाई अगर ख़राब हो जाती है, उसके ट्रांजिस्टर नहीं मिलते, तो उसकी जगह पर मैं ये लगाता हूँ। ये सप्लाई मैं बहुत सी चीज़ों में लगाता हूँ। अगर इस हिसाब से मैं कहना चाहता हूँ, जैसा कि चाइना वाले चार्जर हैं, उनके जो ट्रांजिस्टर जल जाते हैं, वो नहीं मिलते हैं, उसके नंबर नहीं मिलते। सेम टू सेम नंबर अगर और कोई लग जाए तो ठीक है और बात, अगर नहीं मिलते तो उनकी जगह पर भी मैं ये लगा देता हूँ। जो इसकी काली तार थी वो मैं आपको बताऊं, लाल तार तो मैंने आपको बताया कि ट्रांजिस्टर के बीच वाली लेग में लगानी है। और रह गई अभी सप्लाई की काली तार आपको जो इसकी सप्लाई मेन सप्लाई होती है, इसका जो बड़ा एक कैपेसिटर लगा हुआ है, उसके अर्थ में लगाना है। जो न्यूट्रल पॉइंट मनफी पॉइंट होता है कैपेसिटर, जैसा कि वो लगा हुआ है सामने आपके, इसके अर्थ में आपको लगानी है। इसको लगाने के बाद आप इसको फिट कर दें। इस तरीके से फिट करें कि इस छोटी सी सप्लाई के लिए भी जगह बन जाए और ये इसके अंदर ही फिट आ जाए। इसमें हीट सिंक नहीं होती, ये हीट सिंक मैंने अपनी तरफ से लगाई है। हीट सिंक लगाने का मकसद ये होता है कि इसका जो ट्रांजिस्टर होता है वो गर्म नहीं होता और ख़राब होने से बच जाता है। अभी मैं इसके लिए जगह देख रहा हूँ कि इसको कहाँ पर फंसाऊँ और कहाँ पर लगाऊँ इस सप्लाई को। आपने तसल्ली से जगह देखनी है, अगर आपको जो जगह अच्छी लगे वहाँ पर आप इसको लगा सकते हैं। मुझे तो अभी ये जगह बिल्कुल बेस्ट लगी है और अच्छे तरीके से लगी है कि यहाँ पर मैं इसको अच्छे तरीके से लगा सकता हूँ। और इसका जो ट्रांजिस्टर होगा वो उसमें हीट सिंक लगा दी है मैंने, वो भी गर्म नहीं होगा और किसी चीज़ में टच होने से बच जाएगा। अगर देखें आप कहीं पर टच हो रहा है तो आप उसको किसी पेपर की मदद से आप उसको थोड़ा सा दूर कर सकते हैं। अगर ये किसी कैपेसिटर में या किसी रेजिस्टेंस ट्रांजिस्टर में अगर टच होगा तो ये सप्लाई ख़राब होने का खदशा है। और जो मैंने आपको रेजिस्टेंस दिखाई थी, सप्लाई में जली हुई रेजिस्टेंस थी, क्योंकि हमने ट्रांजिस्टर निकाल दिया। ट्रांजिस्टर अगर होता था, उसकी तीसरी लेग जो थी उसमें ही वो रेजिस्टेंस काम करती थी। अभी हमने तो ट्रांजिस्टर निकाल दिया, उसकी जगह पर हमने ये छोटी सी सप्लाई लगा दी, तो अभी हमारे को वो रेजिस्टेंस लगाने की ज़रूरत नहीं है। ये वेरिएबल आप देख रहे हैं, इससे आप इस सप्लाई की वोल्टेज बढ़ा सकते हैं। जैसा कि इसकी अपनी सप्लाई थी, एक तरफ से 12 वोल्ट और एक तरफ से 28 वोल्ट निकालती थी। अगर मिसाल के तौर पर मुझे 28 से 30 वोल्ट करने हैं तो मैं इस VR को थोड़ा सा आगे बढ़ाऊंगा और 28 से 30 वोल्ट बराबर हो जाएंगे। अब इसको बराबर तरीके से बिठाऊंगा। बिठाने के बाद इसमें पानी डालूंगा, क्योंकि इसमें पानी आता है। और ये देख रहे हैं आप, ये सप्लाई इसकी ऑन हो गई और ये इसमें जो लाइट होती है, जो छोटी सी LED लाइट होती है, वो अभी ऑन हो गई है और ये काम कर रहा है। अभी हम इसमें पानी डालेंगे और चेक करेंगे कि ये वाकई ये काम कर रहा है या नहीं कर रहा। दोस्तों, ये इलेक्ट्रॉनिक्स की चीज़ें देखने में तो बेहद मुश्किल लगती हैं, लेकिन इनको अगर आप बनाना चाहें तो बेहद ही आसानी तरीके से बन सकती हैं। अभी मैं इसमें पानी डाल रहा हूँ। पानी डालने के बाद आपको चेक कराऊंगा कि ये किस तरीके से काम करता है। देख रहे हैं अभी
मैंने इसको ऑन किया और एक तरफ से इसका वॉल्यूम लगा हुआ है, आप जिस स्पीड से इसको चलाना चाहें आप चला सकते हैं। और ये बिल्कुल पानी जोश कर रहा है और पानी से हल्के फुल्के बुखारात निकल रहे हैं और ये बुखारात की मदद से ही इसकी जो कमरे की मिट्टी वगैरह डस्ट होती है वो बैठ जाती है और आपकी चीज़ें मिट्टी होने से बच जाती हैं। ये ऊपर पानी की जगह है जो मैं अभी रख रहा हूँ, इसमें पानी भरा होता है और आपको पानी इसमें ज़रूरत पड़ती रहती है और यहाँ से इसके बुखारात निकलते हैं। अभी मैं इसको ऑन कर रहा हूँ, आप देखेंगे इससे बुखारात निकलते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं हल्के हल्के बुखारात निकल रहे हैं। अभी मैं इसको और स्पीड करूँगा, बढ़ाऊँगा इसके जैसा कि आप देख रहे हैं ये कमरे में बिल्कुल बेहतरीन खुशबू पैदा करता है और बेहतरीन चीज़ है। अगर आप अपने कमरे में इसको लगाना चाहें तो ये बहुत ही बेहतरीन चीज़ है। और कमरे में आपका ये वॉल्यूम है इसका, अगर आप इसे कम करना चाहें तो कम इसमें बुखारात निकलते हैं, अगर ज़्यादा करना चाहें तो इसमें से ज़्यादा बुखारात निकलते हैं। अभी मैं इसको तेज़ कर रहा हूँ, जैसा कि आप देखेंगे बुखारात किस तरीके से निकल रहे हैं। अगर आप घंटा या 1.5 कमरे में चला दें तो इससे बेहतरीन खुशबू निकलेगी। उम्मीद करता हूँ मेरी ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ फिर मिलूँगा। अल्लाह हाफ़िज़।